दोस्तों ट्रेन में बहुत ही कम लोग ऐसे मिलते हैं जो सफर के दौरान दर्द और दुख को समझते हैं। आपने भी ट्रेन में सीट को लेकर लड़ते हुए लोगों को देखा होगा, लेकिन अभी भी कहते हैं कि कुछ लोगों में इंसानियत है। सोशल मीडिया पर मिली ये वीडियो हर किसी को देखना चाहिए और हर जरूरतमंद की मदद करनी चाहिए। इस वायरल वीडियो में देख सकते हैं कि एक बुजुर्ग शख्स ट्रेन के एसी कोच में जैसे दरवाजे के पास बैठते हैं, तभी उस कोच में एक यात्री ने देखे पर उनको अच्छा नहीं लगा। उन्होंने उस बुजुर्ग व्यक्ति को एसी कोच में अपने सीट पर ले जाकर बैठाते हैं। कहते हैं ना, कुछ लोगों में अभी भी इंसानियत है। इस मदद करने वाले भाई को लेकर आप लोगों का क्या विचार है, कमेंट में लिखकर जरूर बताना।